बुला दो, मम्मी मम्मी को बुला दो तो देख लूंगा। मम्मी कहाँ है? मम्मी को बुला दो तो देख लूँ। हाँ मम्मी को बुला दो, बेटा, मम्मी को बुला दो देख लूँ। हाँ बोल दो, मेरा बेटा। मम्मी बोल दो मम्मी को। मम्मी तू मिठुआ है? मिठुआ तू है कि ये है मिठुआ? मिठुआ यही है। तू है, और तू कौन है? तू बाबू है। हाँ मेरा बच्चा बाबू। मिठुआ इधर बैठा है, मिठुआ ये बैठा हुआ है। मिठुआ है। तुम कौन हो? तुम बाबू हो। तुम बाबू हो? बाबू रामू का है? रामू का? रामू का? मिठुआ यहाँ बैठा हुआ है। बैठा है। चने कौन खाएगा? चने कौन खाएगा? बिल्ली जैसे बोल दो। चने खिला दो।